दोस्तों ये देखिए ब्राह्मणी स्टारलिंग का पेड़ है। ब्राह्मणी स्टारलिंग्स उतनी कॉमन नहीं होती हैं जितनी कि कॉमन मायना और बैंक मायना वगैरह होती हैं। होती तो मायना की ही वैरायटी है, मतलब स्टारलिंग्स की फैमिली और मायनास की फैमिली सेम ही है। पैसरी फॉर्मिस ऑर्डर में आते हैं ये लोग। लेकिन ब्राह्मणी स्टारलिंग्स आपको उतनी ज़्यादा नंबर में नहीं दिखेंगे। जैसे मायना में आपको एक गार्डन में अगर आप जाते हैं तो आपको 12-15 मायना दिख सकती हैं। ब्राह्मणी स्टारलिंग अगर उस जगह पर है तो ऐसे ये एक पेयर है, 2 मिल सकती है या 3 या 4, इससे ज़्यादा नहीं मिलेंगी। तो ये ब्राह्मणी स्टारलिंग है। ब्राह्मणी इसलिए कहते हैं क्योंकि इसका जो सर पे जो ब्लैक कलर का जो फेदर्स हैं वो चुटिया की तरह दिखते हैं, बिल्कुल जैसे ब्राह्मण की चुटिया होती है, इसलिए इनको ब्राह्मणी स्टारलिंग कहते हैं।